क्या तुमने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? अब तुम बोलोगे कि हमें कोई याद करता है इसलिए हमें हिचकी आती है, लेकिन ऐसा नहीं है। देखो, हमारे लंग्स के जस्ट नीचे एक मसल होती है जिसे हम डायफ्राम कहते हैं, और डायफ्राम के जस्ट नीचे ही हमारे पेट होते हैं। जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो हमारे पेट में जगह ही नहीं बचती और पेट फूल जाते हैं, जिससे हमारे डायफ्राम सही तरह कॉन्ट्रैक्ट और रिलीज नहीं कर पाते और बहुत तेजी से ऑक्सीजन अंदर लेते हैं, जिससे कुछ टाइम के लिए वोकल कॉर्ड बंद हो जाते हैं और इसी वजह से हमारे मुंह से हीक जैसी साउंड निकलती है जिसे हम हिचकी कहते हैं।